हेलो बच्चों, आज के इस वीडियो में आप कंस्ट्रक्शन व्हीकल्स के नाम सीखेंगे। बच्चों, ये है एक्सकेवेटर। इसे हिंदी में खुदाई मशीन कहते हैं। एक्सकेवेटर गड्ढे और नहरें खोदता है। ये देखो बच्चों, ये है बुलडोजर। इसे हिंदी में बुलडोजर कहते हैं। ये मिट्टी, पत्थर और मलबा ढकेलकर रास्ता साफ करता है। ये देखो बच्चों, ये है डंप ट्रक। इसे हिंदी में मिट्टी ले जाने वाला ट्रक कहते हैं। ये मिट्टी और पत्थर ले जाकर गिराता है। ये देखो बच्चों, ये है सीमेंट मिक्सर ट्रक। इसे हिंदी में गारा मिलाने वाली मशीन कहते हैं। ये सीमेंट और रेत को मिलाकर गारा बनाता है। बच्चों, ये है रोड रोलर। इसे हिंदी में सड़क दबाने वाला रोलर कहते हैं। ये सड़क को दबाकर उसे चिकना बनाता है। बच्चों, ये है क्रेन ट्रक। इसे हिंदी में सामान उठाने और ले जाने वाला ट्रक कहते हैं। ये भारी सामान को उठाकर एक जगह से दूसरी जगह ले जाती है। ये देखो बच्चों, ये है बैकहो लोडर। इसे पिछली तरफ खुदाई करने वाली मशीन कहते हैं। ये आगे से मिट्टी उठाने और पीछे से गड्ढे खोदने वाली मशीन होती है। बच्चों, ये है फोर्क लिफ्ट। इसे सामान उठाने वाली मशीन कहा जाता है। ये मशीन गोदाम में भारी सामान उठाकर इधर उधर रखती है। ये देखो बच्चों, ये है ग्रेडर। ग्रेडर को हिंदी में सतह समतल करने वाली मशीन कहा जाता है। ये सड़क और जमीन को समतल करने वाली मशीन है। ये देखो बच्चों, ये स्किड स्टीयर लोडर है। इसे हिंदी में स्किड स्टीयर लोडर कहा जाता है। ये छोटी और तंग जगहों में काम करने वाली मशीन है। बच्चों, ये है टावर क्रेन। इसे हिंदी में टावर क्रेन कहा जाता है। ये ऊंची इमारत बनाने के लिए भारी सामान ऊपर उठाने वाली मशीन है। बच्चों, ये है एस्फाल्ट पेवर। इसे हिंदी में सड़क बिछाने की मशीन कहा जाता है। ये मशीन सड़क पर डामर को बराबर फैलाकर नई सड़क बनाने में मदद करती है। बच्चों, ये है ट्रेंच डिगर। इसे हिंदी में नाली खोदने वाली मशीन कहा जाता है। ये मशीन जमीन में लंबी और गहरी खाई बनाने में काम आती है। देखो बच्चों, ये है व्हील लोडर। इसे हिंदी में पहिए वाला लोडर कहते हैं। ये लोडर मिट्टी, रेत और पत्थर को आसानी से उठाकर एक जगह से दूसरी जगह ले जाता है। ये देखो बच्चों, ये है क्रॉलर लोडर। इसे हिंदी में रेंगने वाला लोडर कहते हैं। ये भारी ट्रैक वाले पहियों से चलता है और मिट्टी व पत्थर उठाकर कहीं भी ले जा सकता है। बच्चों, ये है कॉम्पैक्टर। इसे हिंदी में दबाने वाली मशीन कहते हैं। ये मशीन मिट्टी और सड़क को दबाकर मजबूत करती है। बच्चों, ये है पाइल ड्राइवर। इसे हिंदी में खूंटा गाड़ने वाली मशीन कहते हैं। ये जमीन में मजबूत खूंटे गाड़कर इमारतों की नींव को मजबूत बनाता है। ये देखो बच्चों, ये है टेली हैंडलर। इसे हिंदी में टेली हैंडलर कहते हैं। ये एक खास मशीन है जो ऊंचाई पर भारी सामान उठाकर आसानी से रख सकती है। ये देखो बच्चों, ये है कंक्रीट पंप ट्रक। इसे हिंदी में कंक्रीट डालने वाला ट्रक कहते हैं। ये ऊंची इमारतों तक आसानी से सीमेंट और कंक्रीट पहुंचाता है। बच्चों, ये है माइनिंग ट्रक। इसे हिंदी में खदान ट्रक कहते हैं। ये बहुत बड़ा ट्रक होता है जो खदानों से भारी पत्थर और मिट्टी ढोता है। तो बच्चों, आज आपने सीखा कंस्ट्रक्शन व्हीकल्स के नाम। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। बाय बाय।